नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको बताऊंगा कि सर्दी से राहत कैसे मिले। वैसे आजकल चाय का प्रयोग प्रति घर में होता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग सर्दी के मौसम में चाय का इस्तेमाल करते हैं। वैसे चाय तो प्रतिदिन के जीवन में एक जरूरी अंग बन गया है और चाय को अधिकतर लोग यूज में करते हैं। वैसे सर्दी से बचाव के लिए गर्म और ऊनी कपड़ों का इस्तेमाल किया जाता है। सर पर टोपा, गर्म टोपा भी लगाया जाता है। मैं ये बताना चाहूँगा कि चाय का आगमन अंग्रेज़ों के शासनकाल में हुआ। अंग्रेज जब भारत में आए तो चाय को भी साथ में लाए, लेकिन इससे पहले लोग सर्दी से बचने के लिए क्या इस्तेमाल करते थे, मैं उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। कुछ ऐसे नुस्खे थे जो पुराने समय में हमारे बुजुर्ग लोग इस्तेमाल करते आए थे। आइए जानें उनके बारे में। एक ऐसा काढ़ा बनाया जाता है जिसमें बनफसा, गांजवा, तज, पीपल, काली मिर्च और सौंठ, ये सब चीज़ें समान मात्रा में लेकर के और उनको कूट पीस करके उसका पाउडर बनाया जाए। ये सारी चीज़ें आपको पंसारी पर उपलब्ध हो जाएंगी। जब उनका पाउडर बना लिया जाए तो 1 चम्मच उस पाउडर को आधा लीटर पानी में डाला जाए। जब पानी 1/4 रह जाए तो उस पानी में जरा सी मिश्री डाल करके और उस काढ़े को पिया जाए। ऐसा आप दिन में 2 बार कर सकते हैं, 3 बार भी यूज में ले सकते हैं। ये आपको सर्दी से राहत दिलाएगा। आपका गला बैठा हो, आपको जुकाम होता हो, आपको खांसी आती हो, इन सारी चीज़ों से निजात पाने के लिए आप इस काढ़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।